अच्छा तो गाइज अभी फ़िलहाल तो हम इस सुनसान एरिया में, आपको दिखाई दे रहा होगा इधर ये हम आवाज किस चीज की अपने, थी? ये हमारे इनायत भाई हैं मेरे ख्याल से। ये इनका अपना एक कोड वर्ड है, तो मेरे ख्याल से उसी की आवाज़ वो आ रही हमें है। डरा रहे हैं। हाँ, दुआ करें गाइस कि हम जंगली जानवरों के हत्थे ना चढ़ जाएं। यहाँ पर आपको एरिया तो नज़र आ रहा है, काफ़ी सुनसान एरिया है। ये आप देख सकते हैं कि हम इतना ऊपर आए हुए हैं। तो अभी इनायत भाई के सिर्फ इंतज़ार है कि वो आएंगे और फिर हम साथ जाएंगे वापस घर की तरफ।